साल में कम से कम एक बार अपने गांव जाने का उल्लास है छठ पूजा। एक घाट पर बाघ और बकरी को अर्घ दिला देने का प्रयास है छठ पूजा। हर डूबता हुआ सूरज कल फिर उगेगा, इसका विश्वास है छठ पूजा। और आदित्य सबका आंचल भर देंगे, इसका आभास है छठ पूजा। जब रोटी की तलाश में बाहर गए बच्चे छठ में लौटते हैं अपने गांव, तो खिल उठती है मां और मुस्कुरा उठते हैं छठ के घाट। जब बड़े साहब बन गए बच्चे घाट साफ करने के लिए उठा लेते हैं अपने कोमल हाथों में कुदाल, तो खिलखिला उठती है सभ्यता, विहंस पड़ता है धर्म। जब अफसर बहुएं लगा लेती हैं नाक से माथ तक भखड़ा सेनूर, तो लगता है जैसे वे ही हैं छठ मैया। छठ पर्व के लिए लोग जब ट्रेन के एसी डब्बे को जनरल बनाकर लौटते हैं गांव, तो लगता है जैसे इंडिया लौट रहा हो भारत की ओर। जब सामान बेचने के पहले बार बार हाथ धोने लगता है दुकानदार, तो सजा हुआ बाजार जैसे हो जाता है पवित्र पावन। जब माथे पर डाला उठाकर निकलते हैं युवान, हाथ में ऊख लेकर निकलते हैं बच्चे, जब गोद में सिपुली सिन्होरा लेकर चलती हैं स्त्रियां, और जब काचा ही बांस के बहंगिया गाते चल पड़ती हैं हमारी बेटियां, तो जैसे समय चल रहा होता है अपवित्रता से पवित्रता की ओर, अधर्म से धर्म की ओर, जीवन से अमरत्व की ओर। गृहस्थी से गंगा की ओर चली यात्रा ही छठ की यात्रा है, तीर्थ की यात्रा, धर्म की यात्रा। हम गांव में हो तो डोलती है काच बांस की बहंगी, और बाहर हो तो डोलता है हमारा मन कि काश छठ में गांव होते। ठेकुआ खजूर से अधिक मिठास है उन दोस्तों की खिलखिलाहट में जो केवल छठ में मिलते हैं। गांव गहगह कर उठता है उस चहचहाहट से जो ब्याह के कई वर्षों बाद संयोग से छठ में लौटी दो गौरैयों के मिलने पर गूंजती है। गलियां गुलजार हो जाती हैं हमेशा उदास रहने वाले उस खड़ूस बूढ़े के साथ, जो केवल छठ में हंसता है जब उसके सामने होती है उसकी समूची वंशवेल, उसका समूचा खानदान। छठ हमारी परंपरा है, व्यवहार है। छठ हमारी सभ्यता का श्रृंगार है। छठ हमारी आत्मीयता का उत्सव है। छठ हमारे जी उठने का त्योहार है।